खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और एबीपी न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की परवरिश टिप की। गुरुजी वो क्या है? आजकल एक बड़ी अजीब सी परेशानी फैली हुई है और बहुत सारे लोग इसे महसूस कर रहे होंगे। खांसी बच्चों की आसानी से जा नहीं रही है और लंग्स एकदम से जैसे जकड़ पकड़ जाते हैं, सांस फूलने लगती है बच्चों की। पोल्यूशन ने बहुत बड़ा नुकसान किया और हम लोग अपनी ही गलती से अब उस वर्ज पर आकर खड़े हो गए हैं जहां हम अपने बच्चों का खुद नुकसान कर रहे हैं। खैर, ऐसे में अब करें क्या जाए? एक तो बच्चों को ये साफ कहना है कि दौड़ने के बाद कम से कम आधे घंटे तक पानी नहीं पीना है। दूसरी बात, घड़े या सुराही का ठंडा पानी दीजिए, उनको फ्रिज का ठंडा पानी मत दीजिएगा। तीसरी बात, बहुत ज़्यादा एयर कंडीशन में मत बिठाइए और अगर एयर कंडीशन में उनको रहना है भी तो 27 से ज़्यादा कम टेम्परेचर पर उन्हें मत बिठाइए। तीसरी चीज़, गुनगुना पानी और जिसमें आपने तुलसी पत्ती का अर्क डाला हुआ हो वो उनको दिन में 2 बार ज़रूर दे दीजिए। गुनगुने पानी में 1 नींबू दिन में 2 बार ज़रूर दे दीजिए और पुराना गुड़ ऐसे बच्चों को ज़रूर खिला दीजिए। ये करने से बच्चों की सांस पर अच्छा असर पड़ेगा और जो उनको सांस फूलने की या ऐसे ऐसे करके करने की जो परेशानी हो रही है वो शनह शनह दूर होगी। वक्त लगेगा लेकिन दूर होगी। एक चीज मैं और कहना चाहता हूँ, सीतोपलादी ऐसे में बड़ा काम करती है। जी हाँ। शहद में सीतोपलादी मिला के बच्चों को दिन में 2-3 बार चटा दीजिए, लेकिन इसके साथ साथ चिकित्सा सलाह भी ले लेनी चाहिए। तो ये वो उपाय हैं जो घर पे रहकर ही आप फटाफट कर सकते हैं। बच्चों पे ही नहीं, बुजुर्गों पर भी ये काम आएंगे और ये बहुत आसान सी चीजें हैं, सब कुछ घर में मिल जाता है।